मिथपेट, फुकरा इंसान और ठगीज, इन सब की वीडियोस देखकर आपको भी लगता होगा कि ऐसी एडिटिंग तो मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन जब एडिट करते हो तो कुछ और ही निकलता है। द रीजन इज साउंड इफेक्ट। ये सब बड़े क्रिएटर अपनी वीडियोस में इस वाले साउंड इफेक्ट का यूज करते हैं। अगर तुमको भी ये साउंड इफेक्ट पैक चाहिए तो बस फॉलो कर नीचे कमेंट कर दो साउंड इफेक्ट, ये खुद तुम्हारे डीएम में आ जाएगा।